अस्सलाम वालेकुम गाइस, मैं हूं आमिर और आज मैं मौजूद हूं मल्टी जू गार्डन। ये B17 के पास है, टैक्सला और वाकन के दरमियान में आता है। और मैं तो फर्स्ट टाइम आया हूं और आप मुझे कमेंट में बताएं कि आप इससे पहले यहां का विज़िट किया है, तो अगर नहीं किया तो लाजमी कीजिए।